हमारे हाई राइज बिल्डिंग में पता है आज एक बंदर दिख गया भाई। अंकल जी देखो खिला रहे हैं, ये देखो भाई साहब, ये देखो लंगूर है ये। अंकल खिला रहे थे बिना डरे, ये देखो भाग रहा है हाई राइज बिल्डिंग में बंदर। हनुमान जी है, हनुमान जी, वी इंडियंस कॉलिंग हनुमान जी, हनुमान जी का आशीर्वाद। यहाँ पे सुंदरकांड हुआ था, ये हनुमान जी का मंदिर है और यहाँ पे मतलब कि ये मतलब कल रात में आए थे। मतलब सोचो हनुमान जी, जो सुंदरकांड हुआ था सैटरडे को वो। लेकिन कुछ भी कहो, ये मस्तीखोर बहुत होते हैं, पूंछ पूंछ में लपेट लपेट कर मारते हैं। क्या खिला रहे थे आप उसे? चना चिरौंजी। चना चिरौंजी। बदल लिखते रहता है चना। अच्छा, मतलब आपको डर नहीं लग रहा था? बढ़िया यार अंकल। मेरा दोस्त बंदर की आवाज़ निकालते हुए बंदर से बात करने की कोशिश कर रहा है। जा रहा है शायद से, देखो हनुमान जी का ध्वजा है यहाँ पे, श्री राम जी का। और क्या भाई देखो, कि जो केसरी के लाल मेरा